दोस्तों ये लड़की इधर से जा रही होती है, तभी इस लड़की के सामने एक गोश्त आ जाता है। तभी इस लड़की के फोन टूट कर गिर जाता है और तभी ये लड़की उदास हो जाती है और बहुत ही रोने लग जाता है। तभी ये गोश्त जल्दी से करके एक गेम बॉक्स निकाल लेता है और इधर जाकर बैठ जाती है। तभी ये लड़की भी आकर इस लड़के के साथ बैठता है और इस पे फोन रख देता है। फिर आगे जो हुआ उसे जानने से पहले सभी लोग वीडियो को लाइक एंड सब्सक्राइब करवाने के लिए माता पिता की कसम देता है, लेकिन मैं ऐसा नहीं करूंगा। मैं तो श्री राम से ही प्रार्थना करूंगा, जो मेरे वीडियो को लाइक एंड सब्सक्राइब करेंगे श्री राम उसे हमेशा खुश रखे। और आप लोग कमेंट में जय श्री राम जरूर से लिख दें। और ये गोश्त तो जादू करने लग जाता है। तभी इस लड़के को न्यू फोन मिल जाता है।